Hello guys, how are you? So today we are starting with beehive poem that is Rain on the Roof. तो ये मतलब पोएम है वो इमेजिनेशन पोएम है. When the humid shadows hover over all the starry spheres and the melancholy darkness gently wipes in rainy tears, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. तो ये पोएम के जो ऑथर है वो है क्वार्टेट स्किनी. तो ये फर्स्ट पैराग्राफ में क्या है, व्हेन द ह्यूमिड शैडोज होवर. ह्यूमिड शैडोज मतलब हम लोग साइंस में पढ़ते हैं ह्यूमिडिटी. ह्यूमिडिटी मतलब एयर में मतलब मॉइस्चर हो, थोड़ा वाटर वेपर मॉइस्चर. तो मॉइस्चरिंग क्लाउड्स दैट रोम. होवर का मतलब जो मतलब मूव अराउंड समथिंग. तो जो मॉइस्चरिंग क्लाउड्स है वो मतलब मूव कर रहे हैं ओवर ऑल द स्टारी स्पीयर्स. स्टारी स्पीयर्स मतलब लिमिटलेस स्काईज. मतलब जो स्काईज तो लिमिटलेस होती हैं ना, तो मतलब जो मतलब मॉइस्चरिंग क्लाउड्स है वो मतलब लिमिटलेस स्काईज में मूव कर रहे हैं. एंड द मेलेंकली डार्कनेस. मेलेंकली मतलब सैड डार्कनेस. जो क्लाउड्स हैं वो मतलब लिमिटलेस स्काईज में मूव कर रहे हैं और सैड डार्कनेस में. Gently wipes in rainy tears. What a bliss to press the pillow. Gently wipes in rainy tears में इसमें मतलब जो मॉइस्चरिंग क्लाउड्स हैं वो एकदम मतलब रेनी टीयर्स. टीयर्स जैसे मतलब आंसू, तो मतलब वो रेनी टीयर्स मतलब रेन स्टार्टेड. What a bliss to press the pillow. ब्लिस मतलब हैप्पीनेस. तो मतलब जो ऑथर है वो मतलब उनके यहाँ पे रेन स्टार्ट हो गई है, वो अपने बेडरूम में है, बेड पे है और उन्हें बहुत हैप्पी हो रहा है, मतलब खुशी हो रही है, मतलब जो वो पिलो को प्रेस करते हैं. तो व्हाट अ हैप्पीनेस टू प्रेस द पिलो ऑफ अ कॉटेज चैम्बर बेड. एक छोटे से मतलब घर के बेडरूम में वो मतलब है, बेड पे लाई हैं और लिसनिंग टू द रेन ड्रॉप्स. और एक मतलब बहुत उन्हें हैप्पीनेस खुशी हो रही जब वो पिलो को प्रेस करते हैं. एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर. पैटर मतलब साउंड ऑफ रेन ड्रॉप ऑन द रूफ. जो रूफ होता है उस पर जो रेन ड्रॉप की जो साउंड होती है उसको हम लोग पैटर बोलते हैं. ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवरहेड. सॉफ्ट रेन है जो कि उनके ऊपर ही है. तो फर्स्ट पैराग्राफ में क्या है कि जो मॉइस्चरिंग क्लाउड्स हैं, जो मतलब बहुत ह्यूमिड क्लाउड्स हैं, वो मतलब लिमिटलेस स्काईज में मूव कर रहे हैं और सैड डार्कनेस में भी मूव कर रहे हैं. और फिर मतलब वहाँ पे एकदम रेन स्टार्ट हो जाती है और जो ऑथर हैं वो मतलब अपने बेड पे मतलब लेटे हैं. वो उन्हें बहुत हैप्पी खुशी हो रही है जब वो अपने पिलो को प्रेस करते हैं और वो मतलब रेन ड्रॉप जो साउंड है जो प्रोड्यूस कर रही है, तो उस पर वो बहुत मतलब उसको सुन रहे हैं कि रेन ड्रॉप की आवाज़ कैसी होती है. फिर सेकेंड स्टेंजा. एवरी टिंकल ऑन द शिंकल्स हैज़ एन echo in the heart and 1,000 dreamy fancies into busy beings start and 1,000 recollections weave their ad threads into whoop as I listen to the patter of the rain upon the roof. एवरी टिंकल. टिंकल मतलब एक लाइट रिंगिंग साउंड. जैसे हम लोग बारिश होती है तो बिजली कड़कती है तो लाइट रिंगिंग साउंड है. और शिंकल्स मतलब जो रेक्टेंगुलर वुडन टाइल्स यूज्ड ऑन रूफ. मतलब जो रूफ पे हम लोग जो टाइल्स लगाते हैं तो वो मतलब रेक्टेंगुलर हो. तो मतलब सिंगल्स मतलब जो हम लोग रूफ पे जो मतलब टाइल्स लगाते हैं वो रेक्टेंगुलर शेप की हो. As an echo in the heart. Echo means repeated sound. मतलब वो साउंड है ना पहले सुन चुके हैं. मतलब जो साउंड जो रेन ड्रॉप की है वो पहले सुन चुके हैं. एंड 1,000 ड्रीमी फैंसीज. 1,000 ड्रीमी फैंसीज मतलब उन्हें बहुत सारी अपनी मेमोरीज मतलब याद आ रही हैं.
बहुत सारी मेमोरी, जो उनकी पास्ट मेमोरी है वो सब उन्हें याद आ रही। 1000 मतलब बहुत सारी, उन्हें ड्रीमी फैंसीज मतलब बहुत सारी मेमोरीज। इन टू बिजी बींग स्टार्ट, जब वो सब मेमोरीज को याद करते हैं, अपनी जो पास्ट टाइम्स की जो मेमोरी है वो उनको याद करते हैं, तो बहुत बिजी हो जाते हैं, क्योंकि वो एकदम कलेक्ट कर रहे हैं ना अपनी सारी मेमोरीज को, कहीं हमारे पास्ट में क्या क्या हुआ था वो सब मेमोरीज रिकलेक्ट कर रहे हैं, तो बहुत बिजी हो जाते हैं। एंड 1000 रिकलेक्शंस वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ, जो हमारी जो 1000 रिकलेक्शंस हैं, जो मेमोरीज हैं, वो किसके फॉर्म में, जैसे हम लोग तो मतलब कोई धागा जैसे बुनते हैं ना कपड़ा के लिए, तो धागा को मतलब इफ़ वी मतलब हम लोग सुई चलाते हैं ना, थ्रेड का वोव करते हैं ना, हम लोग वीव करते हैं, तो तभी तो एक क्लोथ बनता है जाके। हम लोग एकदम पैटर्न से मतलब थ्रेड को मतलब वीव करते हैं, तब एक क्लोथ बनता है। तो उसी की तरह से जो उनकी सारी मेमोरीज हैं, जो उनकी मतलब ऑथर की जो सारी मेमोरीज हैं जो पास्ट की, वो भी मतलब उसी तरह से वीव कर रही हैं। तो एक इमेजिनेशन है कि हाँ, जो हमारी मेमोरीज हैं, तो वो मतलब एक मतलब वीव कर रही हैं थ्रेड की तरह। एज आई लिसन टू द पैटर ऑफ द रेन अपॉन द रूफ, जब मैं ये मतलब पैटर मतलब जैसे मैंने बताया कि साउंड ऑफ रेन ड्रॉप फॉलिंग ऑन द रूफ, तो जब वो साउंड मतलब जो रेन ड्रॉप की जब सुन रहे हैं, तभी उन्हें ये सब अपनी मेमोरीज याद आती हैं। वो जो उनकी मेमोरीज हैं वो किस तरह वी मतलब किस किस तरह उन्हें कंपेयर किया है, मतलब अपनी मेमोरीज को, जो मतलब एयर थ्रेड्स वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ। वूफ मतलब तो वही मतलब जो थ्रेड मतलब जो मतलब पैटर्न में जो जाते हैं, जो क्रॉस होते हैं एक दूसरे से, उसको वूफ बोलते हैं। तो सेकेंड पैराग्राफ में टिंकल मतलब शॉर्ट लाइट, जैसे जो बिजली कड़कती है, मतलब जो जो बिजली कड़क रही है जो शिंगल्स पे, शिंगल्स मतलब जो रूफ की जो रेक्टेंगुलर टाइल्स है उस पर जो बिजली कड़कती है, तो वो है ना, उन्हें वो याद आता है कि हाँ ये तो मैं पहले भी सुन चुका हूँ। एको मतलब रिपीटेड साउंड, हाँ ये मैं पहले भी सुन चुका हूँ ऐसी आवाज़। और उसी के साथ जो आवाज़ के सुनते के साथ रेन ड्रॉप की आवाज़, बिजली की लाइट की आवाज़, उसी के साथ उन्हें अपनी बहुत सारी मेमोरीज याद आने लगती हैं, पास्ट मेमोरीज, उसके साथ वो बिजी हो जाते हैं। और जो उनकी मेमोरीज हैं वो मतलब किससे कंपेयर किया उन्होंने, कि मतलब जो थ्रेड, जो हम लोग मतलब थ्रेड को वीव करते हैं क्लॉथ बनाने के लिए, तो वैसे उनकी मेमोरीज भी मतलब वीव कर रही हैं, वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ। और जब वो मतलब ये सब सुनते हैं, जब रेन ड्रॉप की और मतलब बिजली की, तब उन्हें ये सब अपनी याद आती है, पास्ट मेमोरीज, और वो कैसे वीव कर रही हैं एयर थ्रेड की तरह। एक इमेजिनेशन है कि उनकी मतलब मेमोरीज तो ऐसी नहीं होती ना कि वो वीव कर रही हों, उन्हें एक इमेजिनेशन डाला है उसमें। सो थर्ड स्टैंजा, नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर एज शी यूज्ड इन ईयर्स अगोन टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स एरे ere she left them till the dawn. Oh, I feel her fond look on me as I list to this refrain, which is played upon the shingles by the patter of the rain. अब वो मेमोरीज, उनकी पास्ट मेमोरीज याद कर रहे हैं, तभी उनकी मतलब उन्हें अपनी मदर की मेमोरी याद आ जाती है। As she used in ईयर्स अगोन मतलब पहले में जैसे वो मेमोरी याद करते थे मतलब मदर की, वैसे उन्हें अभी याद आ रही है। और टू रिगार्ड द डार्लिंग चैम्बर्स, जैसे उनकी मदर पहले उन्हें जितना लव अफेक्शन करती थी, उनसे था लव, वो लव करती थी, उन्हें अफेक्शन था, तो वही उन्हें वो याद आ रहा है कि हाँ मेरी मदर मतलब ऐसा ऐसा मेरे को करती थी। एरे शी लेफ्ट देम टिल द डॉन, और मतलब वो मतलब उनकी मदर है ना, उन्हें मतलब स्लीप करने के लिए मतलब डॉन मतलब जो मतलब मतलब जो फर्स्ट अपीयरेंस ऑफ लाइट बिफोर द सनराइज, जो मतलब एक फर्स्ट अपीयरेंस ऑफ लाइट होती है ना, एक लाइट आती है ना बिफोर सनराइज के, तो वो मतलब डॉन होता है, मतलब मॉर्निंग का टाइम, एक फर्स्ट लाइट जो सनशाइन के पहले हो, सनराइज के पहले हो, और उसको हम लोग बोलते हैं डे ब्रेक, या तो डे ब्रेक भी बोल सकते हैं, फिर ये मीनिंग है।
तो मतलब उनकी मदर उन्हें अलाउ करती थी डॉन तक स्लीप करने के लिए, मतलब जो एक लाइट पड़ती थी, फर्स्ट लाइट जो सनराइज़ के पहले होती थी, तो उन्हें बस वहीं तक मतलब उन्हें अलाउ था कि तुम इतना ही देर सोओगे इतनी बजे और फिर उठ जाओगे। ओह आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी। फिर उन्हें ऐसा लग रहा है कि मतलब उनकी जो मतलब मदर थी, उनका जो सब मतलब उन्हें लग रहा है कि वो उनके मतलब उन्हें देख रही हैं, पीछे ही हैं वो उनके साथ बैठे हैं, रेन ड्रॉप को सुन रहे हैं। तो उन्हें वो ऐसा लग रहा है कि मतलब हाँ मेरी मदर मतलब मेरे साथ हैं, वो मेरे को देख रही हैं, हम दोनों एक साथ बैठ के रेन ड्रॉप को सुन रहे हैं, लाइट को मतलब देख रहे हैं और लाइट की आवाज़ को सुन रहे हैं। एज आई लिस्ट टू दिस रेफरेन, कि जब मैं ये मतलब रेफरेन मतलब लिसन, तो मतलब जब मैं ये सुन रहा हूँ मतलब साउंड ऑफ रेन ड्रॉप, तो तब मेरे को ये सब ऐसा लग रहा है कि मेरी मदर की मेमोरी मेरे को वापस आई और वो मेरे को बस डॉन तक ही स्लीप करने को बोलती थी, बाकी फिर हमें वो उठा देती थी और मेरे वो बाजू में बैठी हैं, मेरे साथ हैं, मेरे को देख रही हैं। तो ऐसा नहीं याद आता है विच इज़ प्लेड अपॉन द शिंगल्स, जो मतलब रेन ड्रॉप है वो तो मतलब रूफ पे ही गिर रही है ना, तो इसलिए तो उन्होंने लिखा है विच इज़ प्लेड, विच इज़ मतलब जहाँ पे रेन साउंड ऑफ रेन ड्रॉप है जो शिंगल्स पे गिर रही है, शिंगल्स मतलब रूफ की जो रेक्टेंगुलर टाइल्स, बाय द पैटर ऑफ द रेन, पैटर मतलब साउंड ऑफ रेन ड्रॉप ऑन द शिंगल्स, तो रेन की जो ड्रॉप है वो मतलब शिंगल्स पे गिर रही है, तो उसी से उन्हें मतलब तब ये सब याद आ रहा है। तो थर्ड पैराग्राफ में क्या है कि उन्हें मतलब जो वो सेकंड पैराग्राफ में हमने देखा था कि वो बहुत सारी मेमोरीज को मतलब रिकलेक्ट कर रहे हैं, तो थर्ड पैराग्राफ में क्या है, जब वो रिकलेक्ट कर रहे हैं मेमोरीज को, तो उन्हें अपनी मदर की मेमोरी याद आ गई कि वो मतलब कैसे करती थी हमारे साथ, मतलब उनके साथ। तो वो बोलते हैं कि मतलब जो उनका लव अफेक्शन वो सब मेरे को याद आ रहा है, और वो सिर्फ मेरे को बस डॉन तक ही स्लीप करने को बोलती थी, और मेरे को ऐसा मतलब जो साउंड जो है रेन ड्रॉप की वो सुनते सुनते मेरे को ऐसा लग रहा है कि मेरी मदर मेरे को देख रही हैं, वो मेरे बाजू में बैठी हैं, ऐसा उन्हें मतलब इमेजिन हो रहा है कि हाँ वो शायद मेरे पास बैठी हैं, वो मेरे को देख रही हैं, तो ऐसा उन्हें मतलब इमेजिन हो रहा है कि हाँ ऐसा हो सकता है। सो एक बार रिवाइज करते हैं। तो फर्स्ट पैराग्राफ में क्या था, और हाँ एक बात और, जो मतलब आपको मैं मीनिंग्स है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, तो आप मतलब उसमें जाके देख लेना कि कौन से वर्ड का क्या मीनिंग है। सो लेट्स स्टार्ट रिवाइज। फर्स्ट पैराग्राफ में क्या है कि जो मॉइस्चरिंग क्लाउड्स हैं वो मतलब मूव कर रहे हैं लिमिटलेस स्काइज में और शेड डार्कनेस में। जो मॉइस्चरिंग क्लाउड्स है वो मूव कर रहे हैं लिमिटलेस स्काई में और शेड डार्कनेस में। फिर मतलब सडनली रेन होने लगती है और मैं अपने बेडरूम में हूँ, अपने बेड पे लेटा हुआ हूँ, और मेरे को बहुत मतलब अच्छा लग रहा है जब मैं पिलो को प्रेस कर रहा हूँ, मेरे को बहुत खुशी हो रही है जब मैं मतलब साउंड ऑफ रेन ड्रॉप मतलब सुन रहा हूँ, रेन ड्रॉप की जो साउंड जब मैं सुन रहा हूँ तो मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है। जब मैं प्रेस पिलो करता हूँ तब भी मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है। मैं बेडरूम में हूँ, अपने बेड पे लेटा हुआ हूँ। फिर सेकंड में जो मतलब लाइट है वो मतलब शिंगल्स रूफ पे मतलब उसकी आवाज़ आ रही है, उस पर पड़ती है, और हाँ ये तो मैंने रिपीटेड साउंड है, ये तो मैंने पहले भी सुनी हुई है। फिर मेरे को वही मतलब रेन ड्रॉप को सुनते हुए तो मेरे को अपनी सारी मेमोरीज मतलब वापस याद आने लगी हैं, उसके साथ मैं बहुत बिजी होने लगा हूँ। और फिर जो मेरी मेमोरीज हैं वो एक मतलब एयर थ्रेड से वीव कर रही हैं। फिर थर्ड पैराग्राफ में हाँ मेरे को मेरी मदर की मतलब मेमोरी वापस आ गई, वो कैसे मेरे साथ उनका लव अफेक्शन मेरे को वापस याद आ रहा है, और वो सिर्फ मेरे को मतलब डॉन तक ही स्लीप करने को अलाउ करती थी। और फिर ये देखते देखते मतलब रेन ड्रॉप की साउंड सुनते सुनते मेरे को ऐसा लगने लगा है कि वो मेरे को देख रही है, मेरी मदर वो मेरे बाजू में बैठी हैं, वो मेरे को देख रही हैं। सो दिस इज़ द एंड ऑफ द पोएम। ये बहुत एक इमेजिनेशन पोएम है और बहुत इजी भी है पोएम।
और मैं मीनिंग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मतलब आप देख लेना, मैं लिख दूंगी वहाँ पे। और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में प्लीज़ लिख दीजिए, मैं उसका डेफिनेटली रिप्लाई दूंगी। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज़ लाइक शेयर माई वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल। टिल देन, स्टे होम, स्टे सेफ।